अरे अरे, उधर कचरे के पास क्या पड़ा है? अरे वाह, ये तो एक पुराना फ्रिज लग रहा है। लगता है आज मेरे बेटे आर्यन के बर्थडे गिफ्ट का इंतजाम हो गया। इसे घर ले जाकर अच्छे से साफ कर दूंगा, थोड़ा चमका दूंगा, फिर तो बिल्कुल नया जैसा दिखेगा। अरे पापा, आप तो मार्केट गए थे ना भैया के लिए गिफ्ट लेने, तो ये कचरे जैसा फ्रिज क्यों उठा लाए? काव्या बेटा, तुम जानती हो ना, मेरी नौकरी चली गई है और मेरा यूट्यूब चैनल भी अभी तक नहीं चल पाया। मैं दिन रात मेहनत करके वीडियो बनाता हूँ, लेकिन ना लाइक आते हैं, ना सब्सक्राइबर बढ़ते हैं। आजकल लोग मेहनत से ज्यादा बस एंटरटेनमेंट वाली चीजें ही देखते हैं। पापा आप चिंता मत करो, जो लोग सच्चे दिल से आपकी वीडियो देख रहे हैं ना, वो एक दिन जरूर आपकी मेहनत को समझेंगे। देखना, इस बार आपकी वीडियो पर ढेर सारे लाइक आएंगे और लोग आपके चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे।